दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 2 दिन बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच खेला जाएगा। अब इस मैच को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां टीम इंडिया ने लगातार दूसरी बार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में जगह बनाने में कामयाबी हासिल की है। वहीं ऑस्ट्रेलिया ने पहली बार WTC के फाइनल में जगह बनाई है। इससे पहले 2021 में हुए WTC फाइनल में टीम इंडिया को न्यूजीलैंड के हाथों 8 विकेट से करारी शिकस्त झेलनी पड़ी थी। ऐसे में टीम इस बार ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चैंपियन बनने के इरादे से मैदान पर उतरेगी। इस बीच एक बड़ी जानकारी सामने आई है, जहां भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच 7 जून से होने वाले WTC फाइनल मैच पर बारिश का साया मंडरा रहा है। आइए आपको विस्तार से बताते हैं। लंदन में 7 से 11 जून यह महामुकाबला खेला जाना है। इस बीच अगर मौसम देखा जाए तो पहले, दूसरे और तीसरे दिन बारिश होने की कोई संभावना ही नहीं है, जबकि चौथे दिन भारी बारिश आसार पूरे रहेंगे। वहीं 5वें दिन फिर मौसम साफ रहने की उम्मीद है। अगर रिजर्व डे यानी 12 जून की बात करें तो इस दिन भी मौसम खुला रहेगा। मौसम ऐसा ही रहता है तो मैच रद्द होने की कोई भी संभावना ही नहीं है। लेकिन लंदन के मौसम की बात करें तो मैच वाले दिन सिर्फ चौथे दिन बारिश की संभावना है। मैच के चौथे दिन करीबन 60% बारिश होने के आसार है। मौसम रिपोर्ट की माने तो चौथे दिन छोड़कर बाकी दिन बारिश का साया नहीं है। पहले दूसरे दिन सिर्फ 1% बारिश होने की ही चांस है, जबकि तीसरे दिन 4% बारिश होने के आसार है। वहीं 5वें दिन सिर्फ 1% आसार ही है। ऐसे में लंदन का मौसम साफ रहने की पूरी उम्मीद है और दर्शकों को पूरा मैच देखने को मिला, ऐसे ही सबको उम्मीद है।